हेलो दोस्तों यार, क्या हाल चाल। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और मज़े से होंगे। यार इस वक्त आया हूँ मैं अपने खेतों पर और यहाँ पर कुछ लोग जानवर चराने आते हैं, तो उसने हमारे फसल को बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुँचाया था। तो उसको कवर करने के लिए मैंने कुछ कांटे भी साथ लाया हूँ और उस जानवरों से बचाने के लिए। और यार काफ़ी मेहनत लगी इसमें। तो अभी आप लोगों को दिखा रहा हूँ, प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। अभी आप लोग ये देखिए यार, पता नहीं कैसे कैसे लोग हैं, किसी की नुकसान और नफ़ा का कोई फ़ायदा नहीं है। पता नहीं क्या बनेगा इन लोगों का। अभी मेरे इन फसल को देखे कि किस तरह जानवरों ने इसको ख़राब किया और किस तरह मैंने इसको कवर कर दिया। जिस तरह आप लोग ये देख रहे हैं कि कुछ कांटों को मैंने ज़मीन पर बिछाया है और कुछ को इस तरह से खड़ा कर दिया है। तो मेरे ख्याल से अभी कुछ ना कुछ कवर हो जाएगा। अभी ये देखो यार, किस तरह जानवरों ने इसको ख़राब किया है। ऊपर से तमाम पत्ते खाए हुए हैं इसके। पता नहीं क्या बनेगा इन लोगों का यार। किसी की मेहनत का, किसी की नफ़ा का, किसी की किस नुकसान का कोई परवाह नहीं है इन लोगों को। ये साइड साइड पे जो आप लोग देख रहे हैं यार, इन तमाम को इन लोगों ने ख़राब किया। ये देख बीच में भी थोड़े थोड़े ख़राब कर दिए इन सब ने। अभी मैंने इन साइड को कवर कर दिया। मेरे ख्याल से इंशाल्लाह कुछ ना कुछ जानवर इससे काबू हो जाएंगे। तो बाकी आप लोग मेरे काम के बारे में बताओ कि ये मैंने कैसे किया, और चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट लाजम से करना। शुक्रिया।